एक और पहुंचे, एक और पहुंचे। भाई भाई ये तो भाई एकदम कलेश हो रखा है यार, पहुंचेगी तो। आवाज है कितना लाउड है। ओ भाई 125। 1800 सीसी की गाड़ी BMW की, फट्टे दिख रही है ना एकदम। सो गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वंस अगेन। तो आप सबके हिस्से ज़रूर बताओ कमेंट बॉक्स में। तो फिलहाल हम लोग जा रहे हैं संडे राइड पे। फिर क्या करें यार, कोई कंटेंट तो होना चाहिए ना हमारे पास, इसलिए हम जा रहे हैं संडे राइड पे। क्योंकि पिछला वीडियो में संडे राइड का ही था, पता है, पर क्या करें यार गाइस, एक्सट्रीमली सॉरी, उसका भी वीडियो नहीं है अभी बनाने के लिए, तो इसलिए मैं संडे राइड पे जा रहा हूँ। जैसे कोई वीडियो तड़कते भड़कते आ जाएगी तो डाल दूंगा यार फटक से, कोई अच्छा वैसा कंटेंट मिल गया तो। एक और बात के लिए सॉरी, क्योंकि वीडियो हो गई बहुत ही लेट, बहुत ज़्यादा लेट हो गई है, मुझे पता है। मैंने कुछ डाला नहीं है वीडियो, कुछ इन 15-20 दिनों में, शायद से 15-20 दिनों में मैंने वीडियो डाला है नहीं। हाँ वो तो है, ये वीडियो लेट हो गए यार, क्या करें यार, थोड़ा तबीयत का ख्याल रखना पड़ता है ना। अगर मैं आपको बता दूँ ना, अभी का फ़िलहाल टेम्परेचर इधर का, मतलब मैं भगा भी नहीं रहा, गाड़ी देख रहे हो 37-38 पे जा रही है, फिर भी टेम्परेचर अराउंड समझ लो कि 10 डिग्री सेल्सियस होगा इधर ही। बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है एकदम, और ऐसा हाथ काँप रहे, भगा भी नहीं सकते क्योंकि हाथ काँप रहे ना, इसलिए स्लो में चलाना पड़ रहा है। ये तो फिलहाल अभी एक सुपर बाइक गई थी हायाबुसा, उसके अलावा कोई सुपर बाइक आई नहीं है फिलहाल। आएगी क्योंकि अभी तक तो उनको क्या है, वो तो बाजू से ही निकलते, सबको पता ही होगा, और हम लोग का एकदम आराम से चला रहे। ओह ठंडी है बहुत ज़्यादा, हाथ हो गए सुन। और जहाँ तक मैं मेन बात करूँ ना, जंगल की बात है, इस मतलब जैसे जंगल आ जाता है ना, इसे ठंड बढ़ जाती है, पता नहीं क्या सीन इधर का, कुछ आइडिया नहीं है मेरे को। ग्रीनरी है, इसके वजह से ठंड बढ़ जाती होगी, वही होगा शायद से रीज़न। इधर मतलब हद से ज़्यादा ठंडी बढ़ जाती है, भगा नहीं सकते इतनी ठंडी इधर। और एक तो हमारे पास ग्लव्स वगैरह कुछ है ही नहीं, तो हम कैसे चला रहे हैं हमें को पता है। तो यार जब भी राइड में निकलो तो ग्लव्स वेयर करके जरूर निकलना, मतलब जितना तुम्हारा प्रोटेक्शन हो गया, किट वगैरह हो गया, शूज़ तो कंपल्सरी पहनने का जब बाइक चलाते हो तब। तो यार हमारे फर्स्ट मीटअप पॉइंट पे पहुंच गए थे, मतलब ये मीटअप पॉइंट कभी हुआ करता था मुझे लग रहा है फिलहाल, क्योंकि यहाँ पे कोई यार नल बंदा, यार एक बंदा नहीं है यार, इधर कोई रुकता ही नहीं है आजकल यहाँ पे। तो यार अभी का हम लोग को अपना सेकंड मीटअप पॉइंट पे जाना पड़ेगा। तो यार अपना लास्ट मीटअप पॉइंट है, वहीं पे बहुत मज़ा आ जाता है, दिल खुश हो जाते हैं, मतलब ऐसी पब्लिक आती है, वहाँ सुकून मिल जाता है। तो फिलहाल यार इतना हम भगाएंगे नहीं, यहाँ पे आते हो भगा सकते, पर फिलहाल मेरे में ऐसा डेर ही नहीं भगाने के लिए इधर, क्योंकि यार ऐसी फट रही है भाई, हाथ पुन सुन हो गया एकदम से। तो यार फाइनली हम लोग अपने सेकंड मीटअप पॉइंट में पहुंच गए एकदम आराम से यार। और पे गाड़ी हमको उड़ानी पड़ती है, और हमारे नीचे का जो है एग्जॉस्ट का पाइप वो लग जाता है ठप पकड़ से, इसलिए उड़ाना पड़ता है ब्रेकर में से हमको यार। तो यार सेकंड मीटअप पॉइंट पे आ तो गए, फिलहाल अभी तो कोई राइडर्स दिख ही नहीं रहे, किधर गए। आएंगे यार, अभी हम लोग बहुत जल्दी आ गए ना अभी, तो फिलहाल इसलिए कोई दिख ही नहीं रहा है, वरना देखो यार भूसा भूसा तो खड़ी है, भूसा है, डोमिनर है, सब तो खड़ी हुई। भाई गाड़ी किधर लगेगी क्या जब उन्हें। तो गाइस फिलहाल मॉर्निंग के कलेक्शन में तो इतनी गाड़ी आई है, एक देख लो यार 1800 सीसी की गाड़ी BMW की, फट्टे दिख रही है ना एकदम। और अपना CBR डोमिनर, बाद में उधर एक भूसा खड़ी है, उधर अपनी गोल्ड विंग, सेक्सी गाड़ी है भाई। इतने में यार दो BMW S1000 RR जानी है यार, इतनी महंगी गाड़ी हो गई है। बाकी अभी तो कार आएंगे धीरे धीरे करके आने वाले होंगे पीछे से। तो यार कलेक्शन देख लो भाई, बढ़ गई है, और भूसा वगैरह आ गई है बहुत सारी, 900 वगैरह आ गई है एकदम धड़कती भड़कती। बस खाली आप लोग आवाज़ सुनते रहो यार।
बहुत सही है यार ये सब। देख लो गाइस एरो का एग्जॉस्ट पे यार क्या सही लाउड होते हैं। वो फटाका है, फटाका। टनार का जलवा भाई, टनार का जलवा। सब देखते रह जाते ऐसी जलवा चीजें सब। वो नहीं है अपना बंदा ने, विरार वाला नहीं, अलग ही है। हे रॉकेट। ओह एक और टनर। ए अपने तो चालू करके छोड़ दिया तो, अपने तो चालू करके छोड़ दिया तो। ऐसी तो गाइस ये चेक करो यार, टनार सही है कि नहीं भाई। यार लेने का है यार, जरूर एक दिन ले लेंगे यार। यही लगाने का है ऐसी एरो का। सही है, एग्जॉस्ट एरो का लगाएंगे हम भी। और भाई BMW। एक और पहुंचे भाई। भाई ये तो भाई एकदम कलेश हो रखा है यार, पहुंचेगी तो। एग्रापोविक का एग्जॉस्ट है रे। है वो नहीं होगी कोई ना कोई। लाउड देख क्या है। इतना लाउड तो चाहिए। ट्रिपल आवाज है कितना लाउड है। यार रेव देना रेव। ओ भाई यार ये तो हर जगह से भागा सब। अरे यार गाइस स्कैम हो गया अपने साथ बर्थडे वाला। हम उनके लिए रुके थे, राइडर लोग के लिए आएंगे। अभी इधर रुकेंगे थोड़ा टाइम तो भाई उन लोग लेट हो गए आने में ही। टाइम देख लो 7:50 हो रहा है फिलहाल। तो यार उन लोग चले गए, रुकने वाले तो है नहीं उन लोग, मालूम है, चले गए वो भी क्या भाई नेक्स्ट टाइम में आएंगे और क्या ही कर सकते हैं। फिलहाल भी क्या निकलते ही है। देखते गए तो पुलिस वाले हमको पकड़ने तो चाहिए नहीं, हमने तो कुछ गुनाह किया ही नहीं। भले ही मिरर नहीं है वो बोल देंगे टूट गया यार हमारा मिरर। जय श्री राम का नाम लेते और चलो निकल जाते एकदम अच्छे से। ओ भाई यार पकड़ा ही नहीं हम लोग को किसी ने भी। मैं तो वही देख रहा हूँ यार, कब कुछ लग कर रहा था यार, कुछ किया तो नहीं यार। वैसे भी हुनर टैलेंट बोलते, हुनर टैलेंट।
उबड़ खाबड़ रास्ता, उबड़ खाबड़ रास्ता। वो H2 जा रही है यार। साले H2 जा रही है उधर यार, हट। H2 जा रही है वे, शी। इसको बोलते पांडु नसीब। गंदा नसीब बोलते, एकदम बेकार ही आज का दिन गया। सर H2 जा रही थी, H2। भाई 125। यार टनल में जब भी आता ना, एक नए रिव्यू दे के जाता है, क्या सुकून मिलता है ना इधर टनल में, उधर बूम बूम। अबे भाई लैम्बोर्गिनी का फोटो छपा है उधर। आगे आग बरसा डाली, आगे आग बरसा डाली। मजा आ जाता है जब भाई ऐसा कुछ देता हो तो सुकून मिल जाता है यार एकदम से। वाह भाई, मैं आपको एक जगह बताता हूँ, वहाँ पे हमेशा सारा कुत्ता आके भौंक के जाता है। पता नहीं क्या दुश्मनी है उसको मेरे से, हमेशा था हमेशा। अभी भी जाऊँगा तो आएगा ही, और अगर स्लो चलाऊँगा तो बिल्कुल नहीं आएगा। नहीं फिर भी आ जाता है, पता नहीं उनको आवाज़ ऐसे डीबी ज़्यादा है ना, इसके ऐसे शायद से। दिन एक मंदिर दर्शन कर लेंगे बस। देख रहे हो गाइस, इतने सारे कुत्ते आ गए यार। क्यों आए? हमारे वजह से आए, हमको पता है ना। इतने सारे आ गए, देखो क्या बोला था ना, यहाँ पे जब भी आता ना मतलब कुत्तों की ढेरी लग जाती है, इतने सारे कुत्ते आ जाते हैं इधर निकलते। तो सो फाइनली यार हम लोग अपने यहाँ पे पहुँच गए। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा तो यार लाइक सब्सक्राइब शेयर जो करना है वो कर दो, पर सब्सक्राइब कर देना यार, मेन तो अपना वही है। तो यार हम आपको मिलते एकदम तड़कते भड़कते व्लॉग में। कॉलेज स्टार्ट होने वाले बहुत ही जल्दी, वहाँ में हमारे अपने बर्थडे बॉय आ रहे हैं सामने से। अरे मनीष भाई हैप्पी बर्थडे भाई, हैप्पी बर्थडे। किधर मनीष भाई, फिर कहाँ जा रहे हैं? आज मैं बता दूं ना, आज 19 नवंबर है, आज इसका बर्थडे है हमारे मिडनाइट राइडर का। इनका कमबैक होने वाला है 1-2 महीने में। 1-2 महीने में मिडनाइट राइडर चेंज हो गया। अरे हाँ, मुंबई राइडर कब कमबैक हो रहा है आपका? पता नहीं यार, फिलहाल तो पैसा थोड़ा बहुत दो तो कि नया GoPro हमारे पास पैसा तो होना चाहिए यार।